ये लहसुन है, ये लहसुन को भी अपन छील के साफ करके एक डब्बे में डाल के फ्रिज में रख देना। कभी भी अपने को चटनी के लिए, दाल के लिए, कढ़ी के लिए, बघार के लिए ख़राब नहीं होता। ये 15-20 दिन तो ताज़ा रहता, लहसुन ख़राब नहीं होता। ठीक है गाइस, आप लोग इसको ऐसी करना, अच्छी बात है आप। ठीक है, फिर नई रेसिपी के साथ, अच्छी रेसिपी के साथ फिर मिलेंगे, फिर अच्छी शॉर्ट के साथ मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।